डिज्नी स्प्रिंग्स 26 इनशाह अमरीको कहानी शार्यूवर्सिटी हाउस में कदम रखते ही हम सब पाकिस्तानी मसालों की महक से झूम उठे टेबल पर सेटल हुए तो मुसलसल गपशप और बात बात पर हंसना यूं जारी रहा जैसे हम पांचों दोस्त और लैंडो के किसी पाकिस्तानी रेस्टोरेंट में नहीं अपने कॉलेज की कैंटीन में मिल बैठे हैं। सब सबने अपनी पसंद का ऑर्डर दिया और मुसलसल गपशप और कॉलेज के दिनों की कहानियां जारी रखी मजेदार चाट समोसे बिरयानी सीख कबाब और फालूदा खाने से फारिग हुए तो कश्मीरी चाय मंगवाई गई मुझसे मोना की तारीफ में लिखी गई मेरी नज्म सुनी गई और खूब दाद मिली लंच के बाद डिज्नी स्प्रिंग्स की सैर का फैसला हुआ और हम एक साथ मंजिल की सिमत रवाना हुए और की जदीद शाहराये और इमारतें अमेरिका में मौजूदगी का एहसास दिला रही थी कारोबारी समझ रखने वाला अमेरिका जिसने अट्ठारह में रूस से अलास्का सिर्फ दो सेंट फी एकड़ में खरीद लिया था वो अमेरिका जिसमें अठारह में शिकागो में लगने वाली आग इतनी शदीद थी कि उसने रेत को पिघलाकर शीशे में तब्दील कर दिया था जिसका मुजस्मय आजादी दरअसल फ्रांस का तोहफा है जिसे असम्बल करके नस्ब किया गया है जहां पहला बरकी ट्रैफिक सिग्नल 1914 में क्लीवलैंड ओहायो में नस्ब किया गया डिज्नी स्प्रिंग्स पहुँचे तो कार पार्क करके पैदल निकले ये मकाम ऑर्लैंडो फ्लोरिडा में वॉल्ड डिज्नी वर्ल्ड रिसोर्ट का हिस्सा है ये एक मकबूल आम तफरी खाने पीने और खरीदारी का मकाम है डिजनी स्प्रिंग्स की फिजा में छुट्टिया गुजारने के मूड और सियाहती जोश खरोश की तोनाई महसूस हुई हम भी मुल्क मुल्क की सकाफतों के नुमाइंदा सयाहों की चहल पहल में शामिल हो गए यूं तो जोक़ नजर मयसर हो तो घूमते फिरते आम लोगों का नजारा भी अजायबात से कम नहीं होता लेकिन हम सब आपस की बातों में इतना मसरूफ थे कि ये सारी रौनक महज खुशगवार पस मंजर थी और बस रास्ते में एक वायलिनिस्ट मजमे का दिल बहला रहा था कुछ और आगे बढ़े तो एक गिटारिस्ट जो स्टैंड अप कॉमेडियन ज्यादा दिखता था मुस्कुराहटे बखेर रहा था मौसीकी की धुने फिजा में रची बसी थी सारा माहौल खुशी और बेफिक्री से निहाल था कुछ ही दूर झील के साहिल के किनारे रंगदार धारियों वाला बड़ा सा गर्म हवा का गुब्बारा आहिस्ता आहिस्ता फिजा में बुलंद हुआ तो पूरे मंजर की खूबसूरती में मजीद इजाफा हो गया हम पांचों दोस्त बिछड़े दिनों की रफाकत का एहसास लिए इस जानदार माहौल और पुरकशिश मकाम पर एक बेंच पर बैठे बातें करते रहे वक्त कैसे गुजरा पता भी न चला रुख्सत की घड़ी बोझल महसूस हुई फौजिया राना और मंसूर को वापस टेम्पा तक सफर करना था एक दूसरे से गले मिलकर और दोबारा जल्द मिलने का इरादा करके एक दूसरे से रुख्सत हुए बच्चों का मूवी शो खत्म होते ही हमें भी एयरपोर्ट पहुंचना था